पति के दिल का रास्ता पेट से होकर गुजरता है और पेट को खुश करने के लिए बन रही है अंडा करी और उसकी पूरी तैयारी हो चुकी है। हमारा अंडा बॉईल हो चुका है और हम लोग इधर बनाना चालू करेंगे। और मैं इस वीडियो में नहीं बताने वाली कि अंडा करी कैसे बनता है। अंडा करी आपको पता कैसे बनता है, काटो, फ्राई करो, ग्रेवी लगाओ, मसाले लगाओ, अच्छे से भून दो, बन जाएगा अंडा करी। पॉइंट है कि पति को कैसे खुश करना है। तो पति को खुश नहीं करना है, खुश खुद रहना है। खुद खुश रहोगे तो पति को ऐसे ही खुश रहने दोगे। बाकी अच्छा अच्छा खाना बना के उसको खिला दो, ऐसे ही मजे में रहता है। पति लोग का ज्यादा डिमांड नहीं होता है, वो खा पी के मस्त टनाटन रहता है। तुम खुद को खुश रखो, खुद खुश रहोगी तो वो ऑटोमेटिक खुश रहेगा। क्योंकि जब तुम खुद खुश नहीं रहोगी तो तुम उसको परेशान करोगी, उसको परेशान करोगी तो फिर वो तुमको परेशान करेगा, और वो परेशान नहीं करेगा, वो चलते बनेगा, और चलते बनेगा तो तुमको और गुस्सा आएगा। इसलिए उसकी चिंता मत करो, खुद की चिंता करो, वो अपना चिंता खुद कर लेगा। क्योंकि उसके लाइफ में ज्यादा है नहीं, वो खाएगा, पिएगा, सो जाएगा, मोबाइल चलाएगा।